झारखंड राज्य के विभिन्न क्षेत्रों में एक ओर जहां राज्य सरकार स्वच्छ झारखंड के साथ स्वच्छता पखवाड़ा जैसे कार्यक्रम आयोजित कर रही है, वहीं दूसरी ओर विभिन्न सामाजिक संगठन भी इस ओर ध्यान दे रहे हैं और अपने स्तर से साफ सफाई में जुट गए हैं। इसी क्रम में रेलवे भी सरकार की योजनाओं से कदम मिलाकर स्वच्छता पखवाड़ा जैसे कार्यक्रम आयोजित की। आपको बता दें कि हटिया रेलवे में 16 से 30 सितंबर तक स्वच्छता पखवाड़ा का आयोजन किया गया था। इसका समापन 30 सितंबर को हुआ। वहीं हटिया रेलवे डीआरएम नीरज अंबस ने इस पखवाड़े की विस्तृत जानकारी देते हुए कार्यक्रम के दौरान श्रम योगदान, पौधरोपण से लेकर कर्मचारियों को साफ सफाई को लेकर विभिन्न मुद्दों पर जानकारी देने के साथ साथ कैसे बेहतर किया जाए इसके बारे में विस्तार से बताया। भारतीय रेल ने महात्मा गांधी जी के 150वें जन्मदिन के सेलिब्रेशन के लिए एक स्वच्छता पखवाड़ा का आयोजन किया गया था, जो 16 सितंबर को शुरू हुआ था। आज उसका समापन हो रहा है। इसमें मेन फोकस रेलवे परिसर और रेलवे के ट्रेनों में, डब्बों में स्वच्छता को बेहतर बनाना और सिंगल यूज प्लास्टिक को बैन करना, इसके लिए लोगों को जागरूक करना, हमारे पैसेंजर्स को जागरूक करना मेन उद्देश्य था। इसमें हम लोगों ने अपने विभिन्न स्टेशनों पे नुक्कड़ नाटक, पोस्टर्स, बैनर्स, श्रमदान करके, ट्री प्लांटेशन करके, हम लोगों ने 3 नर्सरी बनाए हैं रांची मंडल में, सीसीटीवी कैमरा के मदद से और प्रेस एंड मीडिया, सोशल मीडिया सब के सहयोग से हम लोगों ने ये कोशिश किया है कि ये जो स्वच्छता का अभियान है एक जनमानस का अभियान बन जाए और इसमें जो स्वच्छ भारत का जो एक अभियान चल रहा है उसमें रेलवे अपनी भागीदारी कंधे से कंधे मिलाकर कर सके।